ढाबों के फेमस रेसिपी में से ये चिकन कढ़ाई की एक बेहतरीन रेसिपी है और इसका जायका बहुत ही गजब का है घर पे आप आसानी से ढाबे स्टाइल बना सकते हैं चिकन कढ़ाई घर के ही बेसिक मसालों से हम इसे तैयार करेंगे और आइए देखते हैं इसकी रेसिपी क्या है हमने यहाँ पर एक चम्मच भर का साबुत धनिया लिया है चार हमने लाल हरी मिर्ची ली है और एक हमने तेज पत्ता लिया है और एक चम्मच हमने जीरा लिया है एक काली बड़ी इलायची ली है और एक हमने दालचीन का टुकड़ा लिया है तीन हमने हरी इलायची ली है दस से बारह हमने मिर्च ली है लो मीडियम फ्लेम पे हम इसे भूनेंगे जब तक कि इसमें भुनने की खुशबू नहीं आ जाती तब तक आपने इसे भूनना है और जब ये भून जाए इसमें से खुशबू आने लगे तो आपने मिक्सी के जार में इसे डाल देना है हल्का सा गर्म हो तभी आप इसे पीस लें इससे आपके मिक्सी जार में अच्छे से मसाले ग्राइंड हो जाएंगे और यहाँ पर हमने ग्रिक पाउडर बना लिया है मसालों का और अब हम इसे साइड में रख देते हैं यहाँ पर आप कढ़ाई गोश् बना रहे हैं तो कढ़ाई ले ले और नहीं है तो हांडी ले ले इससे टेस्ट में कोई फर्क नहीं आएगा तो यहाँ पर हमने हांडी ली हुई है और आधा कप के करीब यहाँ पर हमने तेल लिया है और इसमें चार बड़े साइज़ की प्याज को हमने बारीक काट के डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे गैस की फ्लेम को हम यहाँ पर हाई रखेंगे और प्याज का कलर तब्दील होने तक के हम इसे पकाएंगे जैसे ही प्याज का कलर गुलाबी हल्का हो जाए तो इसके अंदर हम डाल देंगे एक किलो के करीब चिकन चिकन को हमने पहले से धो लिया था और यहाँ पर हमने हड्डी वाला चिकन लिया है एक किलो और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे चिकन जब तक अपना कलर ना चेंज करे तब तक हम इसे प्याज में इसी तरीके से भून लेंगे चिकन का कलर चेंज हो जाए तो हम इसी के साथ डाल देंगे तीन चम्मच अदरक लहसन का पेस्ट और इसे डाल के हम तकरीबन चार से पाँच मिनट तक के अदरक अदरक लहसुन के पेस्ट में हम इसे अच्छे से भूनेंगे इसे फ्लेवर बहुत अच्छा आता है इसी के साथ हमने यहाँ पर रख दिया है चार बड़े साइज़ के टमाटर को हमने दरमियान में काट लिया है और इसे रख के हम तीन से चार मिनट के लिए कवर करके रख देंगे इससे इसकी स्किन टमाटर की सॉफ्ट हो जाएगी और ऊपर से हम इसकी स्किन को निकाल लेंगे और चम्मच की मदद से हम तमाम टमाटर को मैश कर लेंगे बहुत आसानी से मैश हो जाएंगे क्योंकि टमाटर बहुत सॉफ़्ट हो चुके हैं तो आपने इसे हल्के से हाथ से मैश कर लेना है तो ये आसानी से हो जाएंगे ज्यादा चिकन पे आपने चम्मच नहीं चलाना इससे चिकन पे आपके टूट जाएंगे कि पकने के दौरान ही सॉफ्ट हो जाएंगे इसी के साथ हम इसमें ले लेंगे आधा चम्मच हल्दी पाउडर आधा चम्मच हमने यहाँ पर लाल मिर्ची पाउडर लिया है नमक हसबे जरूरत लिया है तीखा आप खाना पसंद करते हैं तो आप मिर्ची पाउडर की क्वांटिटी को ज़्यादा भी कर सकते हैं इसी के साथ हमने यहाँ पर ले लिया है जो कढ़ाई चिकन का हमने मसाला तैयार किया था वो अब हम इसके अंदर डाल लेंगे मैंने जितना तैयार किया था वो एक किलो के करीब का तकरीबन तैयार किया था ये इसके अंदर शामिल कर देंगे इसी के साथ हमने यहाँ पर ली है डेढ़ ग्राम दही दही को अपने अच्छे से फेंट के डालनी है और अब हम तमाम चीज़ों को डाल के अच्छे से मिक्स कर लेंगे पानी हम यहाँ पर डालेंगे आधा कप के करीब अगर चिकन में पानी है तो आप नहीं डालें और अगर पानी नहीं है तो आधा कप के करीब डालें और तकरीबन हम इसे बारह मिनट तक के मीडियम आंच पे कवर करके रख देंगे इससे चिकन भी आपके टेंडर हो जाएंगे और आप कोशिश करें बार बार चम्मच ना चलाएं चिकन टूट बहुत जल्दी जाते हैं और अब हम इसे कवर कर देंगे तकरीबन 12 से 15 मिनट तक के तो पंद्रह मिनट हो चुके हैं और यहाँ पर आप देख सकते हैं सरफेस पॉइल आ चुका है चिकन बहुत अच्छे से टेंडर भी हो चुका है मसालों की खुशबू बहुत गजब की आ रही है इसी के साथ हमने यहाँ पर एक जुलेट कटी अदरक डालेंगे और चार से पाँच हमने यहाँ पर हरी मिर्ची डाली है तीन से चार मिनट हम इसे कुक करेंगे फिर आपको इसे डिश आउट करके दिखाते हैं और ये हमारा ढाबा स्टाइल चिकन कढ़ाई बनके तैयार है खुशबू बहुत ही गजब की आ रही है और जायका तो बहुत ही उमदा है जो हमने घर में मसाला तैयार किया था उसका जायका तो बहुत ही आला है और आप इसे अपने घर वालों को खिलाएं नान बटर कुलचे के साथ बहुत ही मज़ा आएगा हमारी ये रेसिपी कैसी लगेगी कमेंट बॉक्स में फीडबैक जरूर दीजिएगा दुआओं में याद रखिएगा अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़